अस्सलाम वालेकुम। ये गाड़ी आई है रीबोन हमारे पास। इसका मसला ये आ रहा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही और सिर्फ चेक लाइट आ रही है। इंजन की, बैटरी की भी लाइट नहीं आ रही, इंजन ऑयल की भी लाइट नहीं आ रही। और थोड़ी देर के बाद ना रिले टिक टिक करना शुरू हो जाती है। स्कैनर लगा रहे हैं, अब इसको स्कैनर कनेक्ट करके चेक करते हैं। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। कुछ देर के बाद रिले भी ब्लिंक करना शुरू हो जाती है, इसकी टिक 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 करना शुरू हो जाती हैं सारी रिले। ये गाड़ी है, स्कैनर लगाया हुआ है, अभी स्कैनर कम्युनिकेशन नहीं कर रहा। तो गाड़ी को सलाम आते हैं, गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होती। यहाँ पे ही फंसा हुआ है। अब इसको चेक करते हैं क्या मसला निकलता है। ये दे रहे हो, अंदर से फ्यूज बक्से के अंदर से भी आ रही है टिक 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 की आवाज़। और जो बाहर रिलें लगी हुई है ना, ये भी सारी टिक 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 कर रही हैं। स्कैनर कनेक्ट नहीं हुआ, अब इसको चेक करते हैं। ये मैकेनिक ने इंजन रखा था, इसका ये लगा होता अर्थ। ये रिले टिक टिक कर रही है, ये अर्थ लगाया है इसको। बोल नहीं लगा हुआ था, रिले बंद हो गई, ये अर्थ उतारा है, बोलना शुरू हो गई। ये देख रहे हो, ये अर्थ नहीं लगा हुआ था यहाँ पे। इसके ये 10 के बोल्ट के साथ अर्थ लगा होता है। ये देखिए, इसका ये मसला निकला। गाड़ी का स्टार्ट हो गई है, मगर मीटर के अंदर जनरेटर की लाइट नहीं आई और ऑयल की लाइट नहीं आई। गाड़ी स्टार्ट हो गई है, देख रहे हो। लो जी, गाड़ी क्लियर हो गई है, बैटरी की लाइट भी आ गई है, ऑयल की लाइट भी आ गई है, आरपीएम भी हमारा चल गया हुआ है। इसका मसला निकला है, यहाँ से ही मसला था। ये जो अर्थ खोला हुआ था ना, नहीं लगा हुआ था, इसके अंदर से एक तार टूटी हुई थी, जिसकी वजह कंप्यूटर ऑन नहीं था, तो ये नहीं चला था। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी क्लियर हो गई। स्कैनर वगैरह भी कनेक्ट हो रहा है हर चीज़ के अंदर, नो फॉल्ट। क्लियर है, क्लियर है, अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी क्लियर है।